شام غم جا چکی امید سحر باقی ہے شام غم جا چکی امید سحر باقی ہے ایک سفر ختم ہوا ایک سفر باقی ہے تو اب جو سفر ہے وہ ایک ایسا سفر ہے جو اس مشاعرے کی تاریک رات کو سحر میں تبدیل کر دے آسمان ادب کے آفتاب کی ایک ایسی کرن جس نے ہمارے مشاعرے کی راتوں کو سحر میں تبدیل کیا ہے اس کرن کا ہمیں استقبال کرنا ہے جس کا تعلق ہلدوانی نینی تال سے ہے ہلدوانی نینی تال کی حسین وادیوں کا ذکر بھی سنتے ہیں اور اس کرن کی روشنی سے بھی اس محفل کو منفر کرتے ہیں محترمہ نازیہ سہری سے ملتمس ہو تشریف لائیں تم ہمیں ساتھ میں رکھا کرو عادت کی طرح ورنہ ہم اٹھ کے چلے جائیں گے برکت کی طرح اور میں نے خود اس کو گناہوں کی طرح چھوڑ دیا وہ مجھے چھوڑنے والی تھی عبادت کی طرح زوردار تالیوں سے استقبال کیجیے مائک پر محترمہ نازیہ سے حضرات السلام علیکم لگتا ہے میرا سلام آپ لوگوں کو سنائی نہیں آیا السلام علیکم حضرات بہت اچھی نظامت کر رہے ہیں ہلال بھائی مبارکباد دینا چاہتی ہوں شکریہ کندرکی میں پہلے بھی میری حاضری ہوئی ہے ایک بار پھر آپ لوگوں کے بیچ عارف بھائی کا حکم میری حاضری اور یہاں کنور مہندر سنگھ اش صاحب بیٹھے ہیں میرے موتی بہت ہی معتبر ہیں تو چار مصرے چاہتی ہوں کہ گنگا جمنی تہذیب پر آپ لوگوں کے سامنے رکھوں ارشاد صدر محترم مجھ سے دیکھیے کہ میرے شعروں میں گنجائش نہیں فرقہ پرستی کی کیا کہنے الف سے یہ تلق بس امن ہی پیغام ہے میرا واہ واہ میرے شعروں میں گنجائش نہیں فرقہ پرستی کی کیا کہنے الف سے یہ تلق بس امن ہی پیغام ہے میرا اور میں کیسے ہار جاؤں نفرتیں پھیلانے والوں سے سیاست شوق ہے ان کا محبت کام ہے میرا کیا کہنے واہ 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 شوق ہے ان کا محبت کام ہے میرا واہ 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 مگر محترمہ یہ کندرکی بلاری کا علاقہ تو یہ ہے کہ یہاں کے سیاسی لوگوں کو بھی سیاست کا نہیں بلکہ محبت کا شوق ہے زوردار تالی اپنے سیاسی رہنماؤں کے استقبال میں فرما دیجئے اور ایک حسین ماحول ذرا پیدا کیجئے کہ یہاں سے کچھ حسین اشعار آپ لوگوں تک پہنچ سکیں بہت بہت شکریہ حضرات میں چاہتی ہوں کہ ایک نظم میری اردو کے حوالے سے ہے اردو ادب کی محفل ہے اردو سے محبت رکھنے والے لوگ بیٹھے ہیں چاہتی ہوں چھوٹی سی نظم میں آپ لوگوں کے بیچ رکھوں اس کے بعد آپ کے مطلب کی بات بھی کروں گی لیکن چاہتی ہوں کہ ایک نظم آپ لوگوں کے بیچ رکھوں تو حاضر ہے اس کا عنوان ہے تلفظ اجازت چاہتی ہوں نظم ہے کہ خوبصورت لفظ جو آئے عرب ایران سے خوبصورت لفظ جو آئے عرب ایران سے ان کو ہندوستان نے اپنا لیا جی جان سے خوبصورت لفظ جو آئے عرب ایران سے ان کو ہندوستان نے اپنا لیا جی جان سے اور اہل دانش کی رہی جب تک نظر ہر لفظ پر اپنی اپنی ہی جگہ قائم رہے زیر و زبر اہل دانش کی رہی جب تک نظر اپنی اپنی ہی جگہ قائم رہے زیر و زبر اور شعر دیکھیے حضرات کے جب ادھورے علم کا اردو پہ قبضہ ہو گیا مدرسہ جس کا تلفظ تھا مدرسہ ہو گیا جب ادھورے علم کا اردو پہ قبضہ ہو گیا مدرسہ ہو گیا کیا کہنے جب ادھورے علم کا اردو پہ قبضہ ہو گیا مدرسہ جس کا تلفظ تھا مدرسہ ہو گیا توتلے حقلے چلا لیتے ہیں جیسے اپنا کام مطمئن ہے نہ سمجھ انعام کو کہہ کر انعام توتلے حقلے چلا لیتے ہیں جیسے اپنا کام مطمئن ہے نہ سمجھ انعام کو کہہ کر انعام جہل کے دریا میں اہل علم فن بہنے لگے انتہا یہ ہے کہ سر کو لوگ سر کہنے لگے کیا کہنے جہل کے دریا میں اہل علم و فن بہنے لگے انتہا یہ ہے کہ سب کو لوگ سر کہنے لگے اور جب زباں سے ان پڑھوں کی آشنائی ہو گئی جس کو کہتے تھے دوا وہ بھی دوائی ہو گئی واہ بھائی واہ بابا بھائی کیا اچھا اشارہ ہے واہ بابا جب زباں سے ان پڑھوں کی آشنائی ہو گئی جس کو کہتے تھے دوا وہ بھی دوائی ہو گئی اور
कोई जब असरार से इसरार अहमद हो गया, कोई जब असरार से इसरार अहमद हो गया, और था मकसद मगर कुछ और मकसद हो गया। क्या कहने भाई, वाह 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 भाई, वाह वाह, बड़ा अच्छा पैगाम है नाजिया, वाह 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 वाह। कोई जब असरार से इसरार अहमद हो गया, और था मकसद मगर कुछ और मकसद हो गया। क्या ऐसे वैसो ने तो रिफत को भी रफत कर दिया, नाम रखा था मसरत और मुसरत कर दिया। क्या ऐसे वैसो ने तो रिफत को भी रफत कर दिया, नाम रखा था मसरत और मुसरत कर दिया। शमा को न तजरीबा कारों ने कर डाला शमा, नफा को बाजार वालों ने बना डाला नफा। शमा को न तजरीबा कारों ने कर डाला नफा, शमा को न तजरीबा कारों ने कर डाला शमा, नफा को बाजार वालों ने बना डाला नफा। अच्छे खासे लफ्ज का एक हर्फ आधा कर दिया, जो ज्यादा था उसे हम वजन में ज्यादा कर दिया। क्या कहने, वाह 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 वाह, अरे भाई वाह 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 वाह, ये मुरस्सन पढ़ रही है, वाह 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 वाह। अच्छे खासे लफ्ज का एक हर्फ आधा कर दिया, जो ज्यादा था उसे हम वजन में ज्यादा कर दिया। और लग रहा है अब जबर से जेर पे सारा दिमाग, जिनको होना था चराग अब हो गए हैं वो चिराग। लग रहा है अब जबर से जेर पे सारा दिमाग, जिनको होना था चराग अब हो गए हैं वो चिराग। और हो रहा है खत्म अब उर्दू जबा का बागपन, हो रहा है खत्म अब उर्दू जबा का बागपन। वजन को अब तो पढ़े लिखे भी कहते हैं वजन, लिखे भी कहते हैं वजन। और लोग जाहिर कर रहे हैं नामुकम्मल इल्म फन, लोग जाहिर कर रहे हैं नामुकम्मल इल्म फन। शहर को कहकर शहर और अमन को कहकर अमन, देखिए हजरात बहुत बहुत शुक्रिया। शहर को कहकर शहर और अमन को कहकर अमन, कम पढ़े लिखो ने सब कुछ उल्टा सुलटा कर दिया। वाह वाह, कम पढ़े लिखो ने सब कुछ उल्टा सीधा कर दिया। कम पढ़े लिखो ने सब कुछ उल्टा सुलटा कर दिया, तजुर्बा पढ़ना नहीं आया तजुर्बा कर दिया। वाह वाह अच्छा है, वाह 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 भाई, बहुत अच्छी नसीहत और एक बहुत खूबसूरत पैगाम आपकी महफिल के तवज्जो से नाजिया सहरी ने इस मुशायरे को दिया। और बल्कि आप फख्र कीजिए कि ये पैगाम, ये आपकी महफिल और ये नसीहत सिर्फ इस महफिल तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि हेलो मुशायरा के हवाले से पूरी उड़ी दुनिया में ये बात देखी जाएगी कि वाकई अभी भी उर्दू के ऐसे मुशायरे मौजूद हैं जहाँ उर्दू की तहजीब, उर्दू के सही तलफ्फुज़ के लिए क्या क्या शायरी पेश की जाती है। जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए, कद कीजिए, अच्छी बात, अच्छी तहजीब आप लोगों तक पहुँचे। बहुत बहुत शुक्रिया हजरात, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हाजिर करती हूँ कि बेशक बेशक कम पढ़े लिखो ने सब कुछ उल्टा सुलटा कर दिया, कम पढ़े लिखो ने सब कुछ उल्टा सुलटा कर दिया। तजरीबा पढ़ना नहीं आया तजुर्बा कर दिया, तजरीबा पढ़ना नहीं आया तजुर्बा कर दिया। और क्या कहा जाए वहाँ क्या था यहाँ क्या हो गया, क्या कहा जाए वहाँ क्या था यहाँ क्या हो गया। मुद्दा आया अरब से और मुद्दा हो गया। वाह वाह, क्या कहा जाए वहाँ क्या था यहाँ क्या हो गया, क्या कहा जाए वहाँ क्या था यहाँ क्या हो गया। मुद्दा आया अरब से और मुद्दा हो गया, कुछ कहीं पर बढ़ गया और कुछ कहीं कम हो गया। वाह, कुछ कहीं पर बढ़ गया और कुछ कहीं कम हो गया। फारसी का लफ्ज मौसम था जो मौसम हो गया। हाय हाय, वाह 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 वाह। फारसी का लफ्ज मौसम था जो मौसम हो गया, और इससे बढ़कर और क्या होगी जहालत की मिसाल। इससे बढ़कर और क्या होगी जहालत की मिसाल। जिसको कहते थे बवाल अब हो गया है वो बवाल। वाह भाई वाह वाह वाह। इससे बढ़कर और क्या होगी जहालत की मिसाल। जिसको कहते थे बवाल अब हो गया है वो बवाल। और ऐसे ऐसे लोग भी हैं बाहुनर और बाकमाल। क्या क्या ऐसे ऐसे लोग भी हैं बाहुनर और बाकमाल। राह में मशाल जलाते हैं तो कहते हैं मशाल। ऐसे ऐसे लोग भी हैं बाहुनर और बाकमाल। राह में मशाल जलाते हैं तो कहते हैं मशाल। और मुतमईन है अच्छे अच्छे खत्म को कहकर खत्म, नरम को कहकर नरम और गर्म को कहकर गर्म।
भाई वाह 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 वाह, बहुत बहुत शुक्रिया हजरत, बहुत बहुत शुक्रिया। क्या मुतमईन है, अच्छे अच्छे खत्म को कहकर खत्म, अच्छे को कहकर नरम और गर्म को कहकर गरम। क्या क्या अच्छे अच्छे खत्म को कहकर खत्म, नरम को कहकर नरम और गर्म को कहकर गर्म। और है वकार और नाजिया कहते हैं जो इसको विकार, है वकार और नाजिया कहते हैं जो इसको विकार, ऐसे लोगों से भी उर्दू हो रही है शर्मसार। क्या कहने भाई, बहुत बहुत खूब दोस्तों। पहले तो मुबारकबाद पेश करता हूँ नाजिया साहिबा को कि एक दस ग्राम में बहुत खूबसूरत डिक्शनरी उन्होंने खोली और उस डिक्शनरी से जो सही तलफ्फुज़ है वो आप लोगों तक पहुँचे, ये वाकई मुबारकबाद की मुस्ताहक है वो। मगर इसके साथ जो आपके जज्बात की तर्जुमानी है, जो आपका हक अदा करना है वो भी जरूरी है। जोरदार तालियों से इजाजत दीजिए कि आप कुछ वो अशआर आप लोगों तक पहुँचे जिनके आप मुंतजर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत, किसी गजल से नवाजी। जी मैं हाजिर करती हूँ, पहले एक मतला और एक शेर हाजिर साथ चाहती हूँ। मतलब आपके जुल्म का चर्चा नहीं होने दूंगी। वाह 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 वाह, जिंदा हो जाइए दोस्तों, अल्लाह का जिंदा जिंदा सुबूत दीजिए। आगे तो सब जिंदा है माशाल्लाह, लेकिन पीछे वाले लोग सो रहे हैं। एक बार दुआएं चाहती हूँ, तालियां बजा के मुझे इजाजत दीजिए। इरशाद याद, आपके जुल्म का चर्चा नहीं होने दूंगी। वाह वाह, आपके जुल्म का चर्चा नहीं होने दूंगी, आपके जुल्म का चर्चा नहीं होने दूंगी। क्या कहें, आपके जुल्म का चर्चा नहीं होने दूंगी, मैं मोहब्बत को तमाशा नहीं होने दूंगी, मैं मोहब्बत को तमाशा नहीं होने दूंगी। क्या बहुत बहुत शुक्रिया। और शेर पे पूरे कुंदरकी वालों की दाद चाहती हूँ। देखिए राशिद भाई, मैं मोहब्बत को तमाशा नहीं होने दूंगी, वाह वाह वाह, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है। मिसरा ही समझ में आ गया, वाह वाह, मैं किसी और की, मिसरा भी समझ में आया नाजिया, और ये खुश भी हो गए, खतरे जैसी कोई बात ही नहीं है। मैं आ गया, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है, वाह वाह, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है, और तुझको भी किसी का नहीं होने दूंगी। वाह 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 भाई, क्या जबरदस्ती है, वाह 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 बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हाजिर करती हूँ, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन, क्या कहने हैं, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है, मैं किसी और की हो जाऊं ये नामुमकिन है, और तुझको भी किसी का नहीं होने दूंगी, वाह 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 वाह, और तुझको भी किसी का नहीं होने, क्या कहने। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत। और एक गजल का हुक्म था मुझे भाई ने मेरी किया था दोस्तों, मगर वो हसीन माहौल, जो हसीन माहौल अब तक नाजिया सहरी को यहाँ से मिला है वो देते रहिए, तो वो कुछ और आपकी खिदमत करती रहेंगे। ऐसा ना हो कि उन्हें ये कहना पड़ जाए कि आपने शेर पे गर्दाद नहीं दी मुझको, आपने शेर पे गर्दाद नहीं दी मुझको, आज की रात सवेरा नहीं होने दूंगी। तो कोई ऐसी हालात ना हो जाए, इसलिए भरपूर दादो तहसीन से नवाजते रहिए कि मैं खूबसूरत गजल से आपको नवाज दूं। बहुत शुक्रिया हिलाल भाई। एक गजल का हुक्म है मुझे भाई ने दिया था, मैं चाहती हूँ वही गजल आप लोगों के बीच रखूं। मतलब इरशाद, राह यूं जुनून की हम
इख्तियार करते राहियों जुनों की हम इख्तियार करते हैं, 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 जिससे प्यार करते हैं दिल से प्यार करते हैं, जिससे प्यार दिल से प्यार करते हैं, क्या क्या अच्छा है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, शेर हाजिर करती हूँ। जिससे प्यार करते हैं दिल से प्यार करते हैं, और ये शेर देखिए, हमने आपकी खातिर सबसे दुश्मनी ले, अच्छा मिसरा है, हमने आपकी खातिर सबसे दुश्मनी ले ली, वाह वाह, हमने आपकी खातिर सबसे दुश्मनी ले ली, क्या कहने, हमने आपकी खातिर सबसे दुश्मनी ले ली, क्या कहने, वाह, हमने आपकी खातिर सबसे दुश्मनी ले ली, वाह वाह, आप हमको गैरों में, आप हमको गैरों में क्यों शुमार करते, आप हमको गैरों में क्यों शुमार करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हजरात, बहुत ही अच्छी तरह आप सुन रहे हैं। मैं अगला शेर हाजिर करती हूँ, आप हमको गैरों में क्यों शुमार करते हैं, हमने आज तक उसका नाम भी नहीं पूछा, हमने आज तक उसका नाम भी नहीं पूछा, हमने आज तक उसका नाम भी नहीं पूछा, वाह वाह, हमने आज तक उसका नाम भी नहीं पूछा, हमने आज तक उसका नाम भी नहीं पूछा, वाह वाह, जिसके ख्वाब रातों को बेकरार करते हैं, वाह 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 वाह, बेकरार करते हैं, कहते हैं। और गजल का आखिरी शेर और बहुत कीमती शेर हाजिर करती हूँ, एक दिन अदालत में उनसे सामना होगा, क्या क्या शेर, एक दिन अदालत में उनसे सामना होगा, एक दिन अदालत में उनसे क्या, एक दिन अदालत में उनसे सामना होगा, वाह वाह, इसलिए खताएं हम बार बार करते, क्या कहने हैं, वाह भाई जिंदाबाद जिंदाबाद, बार बार करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, एक दिन अदालत में उनसे सामना होगा, एक दिन उनसे सामना होगा, एक दिन अदालत में उनसे सामना होगा, इसलिए खताएं हम बार बार करते हैं, वाह वाह वाह, इसलिए खताएं हम बार बार करते हैं, क्या कहने, इरशाद इरशाद, इसलिए खताएं हम बार बार कहते, क्या कहने, जाने बूझ कर हमको जो फरेब देता है, वाह वाह, शेर देखिए, मक्ता देखिए, जाने बूझ कर हमको जो फरेब देता है, जाने बूझ कर हमको जो फरेब देता है, नाजिया उसी पर हम ऐतबार, क्या कहने हैं, बहुत अच्छा, वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया मोहतरमा नाजिया से भी भरपूर तजीरा फरमाई।